भी लगाऊंगी। लेकिन मेरा ये सैंडविच कैसा भी लग रहा है कि इसमें से करेला ऑलरेडी बाहर आ रहा है, इसमें इतना करेला है, पता नहीं हमारी अनियन जैन का क्या हाल होने वाला है। इसलिए खुद नहीं जीतूंगी तो इसको भी जीतूंगी। मैं चीटिंग कर रही है गाइस। ये बना है गाइस, मेरा ये बना है, टेस्टिंग गुड गाइस, भिंडी का सैंडविच टेस्टिंग गुड। Hey everyone, welcome to today's video. Today's video is going to be very special because we have a special guest featuring in today's video, and she is our sister Anyan Jain. Hi everyone, so I am Sanchi Anyan Jain. I'm here today with a really special challenge for these two, which is the sandwich challenge. And I'll tell you the rules in a bit. First, I want you to pick up these chips. Okay, don't open them yet. Okay, so in these two chips, there'll be two peculiar ingredients. And they have to make sandwiches out of them in 10 minutes. So these are some common ingredients that they have. And there are some unique ingredients here. So Kathy, open the ingredients. So it is lady finger, bhindi. Kathy has to make a bhindi sandwich, okay? Correct. And I have a bitter part, which is karela. Okay, so Riddhi has to make a karela sandwich. Now I'll tell you the proper rules. So they will have 10 minutes to make these sandwiches. It is upon their creativity, see how they make it. I'll show you what are the common ingredients. We have hari chutney, then we have butter, then we have mayo, then we have chips, we have ketchup, we have mint mayo, we have green chili and red chili. So using all, and of course cheese slices. So using all these ingredients, they have to make the respective sandwiches that they have been given. And one more important thing, food is not just about making the food, it's also about presenting it. Because what is presented sells, right girls? Yes. So they have to present it properly, the way they want. And whoever does the best, the presentation is the best, and the sandwich whatever they get, I'll decide it later. So, are you ready? Yes. Okay, so you'll be given 10 minutes. Okay. 10 minutes to make the sandwich, plate it and present it to me. Okay? Ready? Okay. All the best. Thank you. 1, 2, 3, start. Okay. So, jaldi karna padega. Bahut kam time hai. In this manner. Main sabse pehle chutney use karti hu. Okay, main. Ye base pe laga rahi hu. मैं अपना थोड़ा मेन जो है मेरी भिंडी सॉस लगा चुकी हूँ, मैं चटनी लगा रही हूँ थोड़े से टेस्ट के लिए, जिससे वो और टेस्टी लगे। मुझे बिल्कुल नहीं पता है कैसा लगने वाला है भिंडी सैंडविच। अब मैं अपना मेन इंग्रेडिएंट लगा रही हूँ, विच इज दिस करेला। मैं थोड़ी केचप लगा रही हूँ, केचप इस ब्रेड के ऊपर। So now karela is applied. So now I am putting a bit of mayonnaise. This I will apply on my other bread. अब मैं इसमें थोड़ी सॉसेस लगा देती हूँ, ग्रीन चिली सॉस। तो मैं थोड़ी सी मेयोनीज और लगाऊंगी। मेयोनीज में खीरा, मैं थोड़े से कुकुम्बर भी लगाऊंगी इसके अंदर, जिससे अच्छा लगे। तो मैंने वो इस तरीके से प्रिवेंट करा है इसमें। अब मेयोनीज की टर्न है। गाइस, मैंने इसमें मेयोनीज पूरी लगा दी अच्छी तरह से। अब हम इसमें थोड़ी सी सॉसेस लगाएंगे, रेड चिली सॉस एंड ग्रीन चिली सॉस। तो मैं थोड़ी सी रेड चिली सॉस, ग्रीन चिली सॉस लगाई।
मैंने कभी मेयोनी सैंडविच नहीं खाया है ना बनाया है, आई मीन भिंडी को नहीं पता कैसे टेस्ट करने वाला है। मेयोनीज लगा दी है, चीज भी लगा देती हूँ थोड़ा सा। अब मैं इसमें 1-2 स्लाइसेस कुकुम्बर की लगाऊंगी एंड थोड़ी सी स्लाइसेस, थोड़ा सा पीसेस में इसमें टोमेटो के। मैंने चीज स्लाइस फोल्ड किया, मैं इसमें लगा रही हूँ चीज छोटा छोटा करके। तो अब चांस है हमारे चीज की, अब मिंट में उस सॉस को लगाने हैं, थोड़ी सी मिंट में उस सॉस की लगाने। मैंने मेरी पूरी चीज खोलने में स्पॉइल हो चुकी है, थोड़ी सी मिंट में थोड़ा जल्दी जल्दी करती हूँ वरना मेरे को लगता है सैंडविच बनेगा नहीं और 10 मिनट्स ओवर हो जाएंगे। हम थोड़ा सा चीज लगाएंगे, चीज तो मैंने बहुत सारा लगाई दिया है, थोड़ा सा उड़ के पूरा स्पॉइल हो चुका है चीज में। तो अब लगाने वाली हूँ थोड़ी सी फ्लाई करी। मैं चिप्स भी लगाऊंगी, आई थिंक इट विल टेस्ट गुड। चलो मैं इसमें थोड़ी सी चिप्स भी लगा रही हूँ। तो गाइस अब मैं चीज लगा रही हूँ इसमें, ये प्लेन सॉल्टेड चिप्स हैं। मुझे बिल्कुल नहीं पता है कैसा लगने वाला है। हम थोड़ी सी चिप्स को क्रश करके लगाएंगे, क्रशिंग क्रशिंग करके इसको डालेंगे। मैंने इसको छोटा छोटा करके लगा दिया है चिप्स भी। चीज की एक और लेयर आई थिंक लगा सकते हैं हम, छोटा सा बस थोड़ा सा चिप्स के ऊपर। क्या आपने कभी ऐसा सैंडविच खाया है गाइस? अब हम थोड़ा सा इसमें चिप्स करते हैं और इससे थोड़ा टेस्टी लगे। अब मैं इसमें लगाने वाली हूँ रेड चिली सॉस। सो गाइस मैं इसमें थोड़ा सा करेला और लगा देती हूँ जिससे प्रॉपर करेला सैंडविच ही लगे। मैं थोड़ी सी ही लगाने वाली हूँ रेड चिली क्योंकि वरना बहुत मिर्चीदार हो जाएगा इससे। ओके सो अब लगा देती हूँ, और अप्लाई करनी चाहिए। ये मेन सैंडविच है गाइस, आप देख ही सकते हैं कि मेरा ये सैंडविच कैसा भी लग रहा है इस टाइम। तो मैं इसलिए इसी पे थोड़ी सी चटनी और डालती हूँ जिससे टेस्टी लगे हमारा सैंडविच। थोड़ी सी केचप, मैंने भिंडी अच्छे से लगा दी है जिससे प्रॉपर भिंडी सैंडविच का टेस्ट आए इसमें। थोड़ा केचप और ऐड करना पड़ेगा। अब मैं थोड़ी सी रेड चिली सॉस लगा दूँ, मेरा सैंडविच अभी इतना खतरा है। हम इसे क्लोज कर चुके हैं। माय सैंडविच, दिस इज माय सैंडविच। देखिए इसमें से करेला ऑलरेडी बाहर आ रहा है, इसमें इतना करेला है, इसमें बहुत भिंडी है। तो पता नहीं हमारी अनियन जैन का क्या हाल होने वाला है। तो चलो इसे खाएंगी, इसमें हमने हर तरह की सॉस लगा दी है। तो अब हम इसे लेके चलते हैं इसकी बेकिंग के लिए। तो अब ये हवन लगने वाला है। तो गाइस ये रहा हमारा ओवन, आपको दिखना है रखने वाले हैं। तो थोड़ा सा बटर भी लगाना पड़ेगा जिससे अच्छे से ग्रिल हो जाएंगे। ओह शिट मेरा खीरा टूट गया गाइस, आई थिंक आई एम गोइंग टू लूज, मेरा खीरा बाहर आ गया। अब बटर लगा दिया, थोड़ा बटर हम ऊपर भी लगाएंगे
तो देखते हैं हमारा सैंडविच कैसा बनने वाला है। गाइस मैंने जीतूंगी तो मैं इसे भी नहीं जीतने दूंगी क्योंकि ओवन जब भी बंद होगा जब मेरे उस पर भी बटर लग जाएगा तो मैं इसलिए खुद नहीं जीतूंगी तो इसको भी जीतूंगी। लेट्स गो गाइस, जब तक हमारा सैंडविच बेक हो रहा है तो वी आर क्लीनिंग हियर, इससे हमें क्लीनिंग करने में इजी हो रहा है थोड़ा। गाइस अभी हमारे 8.5 मिनट्स तो यूज हो चुके हैं तो हमें बहुत कम टाइम है, हम जल्दी से अपनी प्लेटिंग करनी है। ये है मेरा सैंडविच, तो अब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। मैं रेक्टेंगल कटिंग कर रही हूँ इसकी जिससे ये सुंदर टाइप्स लगे। मैं इसकी ट्रायंगल कटिंग कर रही हूँ, ये मेरी चीटिंग कर रही है गाइस। और मेरा सैंडविच खत्म नहीं है, ये तो हार्डेस्ट में करेला इतना सारा है कि कट ही नहीं पा रहा ढंग से, अब मुझे दोबारा काटना पड़ेगा। जल्दी करो, टाइम कम है। तो मेरा सैंडविच कट चुका है, जो थोड़ा गंदा हो गया है मेरी प्लेट चेक करने के चक्कर में, मुझे प्रेजेंट करना है तो मैं इसे क्लीन कर लेती हूँ टिश्यू पेपर से। गाइस ये मेरा सैंडविच हो गया, फाइनली क्लीन कर लिया टिश्यू पेपर से। जल्दी जल्दी से कई लोग इसलिए प्रेजेंट करना है तो सुंदर लगनी चाहिए प्लेट हमारी, क्लीन कर लिया। और मेरी प्लेट तो कुछ ज़्यादा ही गंदी हो गई है और कर रही हूँ प्लेटिंग चालू कर दी है मैंने अपनी। गाइस यही जीतेगी मेरी, तो अभी कुछ भी नहीं चालू हुआ। मैंने भिंडी बचाई थी थोड़ी अपनी, मेरे को प्रेजेंट करना है थोड़ा सा जैसे ऐसा लगे ये भिंडी सैंडविच है प्रॉपर। गाइस ये रही हमारी प्लेट, तो अब मैं इसमें एक कुंभ लगा रही हूँ, इसको मैं कट कर रही हूँ एंड ये मैंने यहाँ पे फोर डायरेक्शंस में लगा रही हूँ। मैम चालू कर रही हूँ, मैं टमाटो लगा रही हूँ इनके बीच में। यहाँ पे लगेगा टमाटो, टमाटो वन, टमाटो टू। गाइस अब देख रहे हो मैं कैसे डायरेक्शन वाला गेम खेल रही हूँ उनके साथ, बेचारे के साथ। मैं थोड़ी सी हरी चटनी की डेकोरेशन कर रही हूँ, कितना सुंदर लग रहा है, मैं तो हार गई 100%। ये रही हमारे टमाटो केचप जिससे हम थोड़ी सी डिज़ाइन करें। हमारे पास चिप्स भी है डिज़ाइनिंग के लिए तो मैं आप चिप्स यूज़ कर रही हूँ, मैं केचप बाद में लगाऊंगी। हाफ चिप्स यहाँ पे केचप से इसको डेकोरेट कर रही हूँ, थोड़ी सी सॉसेस का इस्तेमाल कर रही हूँ उसमें। मुझे पता है मैं हार रही हूँ, बनाया कि लीफ है और बीच में भी फ्रूट है। अब चिप्स का टाइम है तो अब मैं लगा रही हूँ टमाटो केचप। मैं चिप्स हुई सैंडविच की आउटलाइन टाइप लगा रही हूँ, चिप तो मैं ऑलरेडी लगा ही चुके हूँ तो अब मैं क्या करूँ, थोड़ा इसको डेकोरेटिव बनाते हैं। हम इसके ऊपर टमाटो के चिप की लाइन लगा रहे हैं। टाइम इज ऑलमोस्ट अप, या वी आर डन प्लीज, जल्दी जल्दी हाथ चलाना पड़ेगा वरना तो मार सैंडविच अधूरा ही जाने वाला है। इधर मैंने थोड़ा सा चिप्स लगाए हैं अभी यहाँ पे, तो मैं सॉस थोड़ी और केचप थोड़ी और यूज़ कर रही हूँ। गाइस अब देखिए मैं क्या बना रही हूँ, इधर तो आई थिंक आई एम डन विद द प्लेटिंग। मेरा ये बना है गाइस, मेरा ये बना है, आई एम हैप्पी विद माय प्लेटिंग। मैं थोड़ा सा और सोच रही हूँ यहाँ पे एक ड्रॉप लगा रही हूँ, सो वी आर डन। So this is the final plating. So guys, ये क्या की है? This is my plating. मैं happy हूँ अपनी plating से। कोई कह सकता है इतना गंदा भिंडी sandwich होने वाला है। This is my भिंडी sandwich. And guys, this is my plating. And this is my bitter gourd karela sandwich. So now let's invite the main guest, which is Anjan.
से इसको टेस्ट करना है. डर लग रहा है थोड़ा बट ठीक है. सो दिस इज माई भिंडी सैंडविच एंड दिस इज माई करेला सैंडविच. देखो प्लेटिंग तो इट्स प्रिटी इम्प्रेसिव. लाइक प्राउड ऑफ यू, प्राउड ऑफ यू. अब टेस्ट करना है. अब थिंग इज कि मैंने चैलेंज तो दे दिया है, अब मुझे टेस्ट करना है कि भिंडी सैंडविच और करेला सैंडविच कैसे लगेगा. तो पहले मैं करती हूँ आई टेस्ट द भिंडी सैंडविच फर्स्ट. ओके फर्स्टली आई लाइक टू गिव अ शाउट आउट टू आर फोटोग्राफर, कैमरामैन, वीडियोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर हु इज ओजे जैन, द यंगेस्ट इन द फैम. ही इज ऑल्सो गोना टेस्ट इट. उसके भी हम रिव्यूज लेंगे. ठीक है. अब मैं टेस्ट करती हूँ ये ख्याति जैन ने जो बनाया भिंडी सैंडविच. प्लेटिंग आई वुड से इज रियली गुड, रियली इम्प्रेसिव. आई लाइक जो इसने डिज़ाइनिंग की है एंड ये सॉसेज चटनी वगैरह के साथ जो भी किया. एंड लाइक आई लाइक द एलिमेंट ऑफ भिंडी दैट इज बीइंग देयर टू नो दैट दिस इज अ भिंडी सैंडविच एंड द चिप्स ऑफ कॉर्स. सो लेते हैं. द क्रिस्पीनेस इज ऑल्सो ऑन पॉइंट. शुड आई टेक वेल पैसे कैच. I am taking time to absorb all the flavors that are inside. I can taste bhindi. I can taste cucumber. I can taste all the sauces. It's tasting good, guys. Bhindi ka sandwich is tasting good. Good job, Khyati. Thank you. I really like how sauces and everything is so flavorful. So, good job. Good job. Thank you. Guys, I highly recommend कि आप लोग अपना वर्जन ऑफ भिंडी सैंडविच बनाइए अपने घर पे एंड लेट अस नो कि कैसा लगता है. प्लीज टेस्ट माय नाउ योर टेस्ट करेला सैंडविच. सो आई रियली लाइक द प्लेटिंग. मुझे अच्छा लगा दीदी ने कैसे इसमें ऊपर ही सॉस और केचप लगा दिया है जिससे मुझे अलग से ना लगाना पड़े. रियली लाइक द प्लेटिंग. चारों कॉर्नर इसने यूज किया है. चिप्स भी है, सब कुछ है. सो लेट्स गो फॉर इट. ओजस कौन सा सैंडविच आपको बेटर लगा? मेरे को लगा भिंडी सैंडविच. भिंडी सैंडविच ओजस को बेटर लगा. Thank you.
इंस्टाग्राम पेज अनियन टेस्ट, लिंक इन डिस्क्रिप्शन, एंड हमारा भी खरीद लेना।